बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और खुशबाश होंगे। तो दोस्तों, आज मैं आपके लिए लाया हूँ हमारे केएमयू और एमडीकेट सिलेबस के केमिस्ट्री के चैप्टर सेकेंड ईयर के चैप्टर 18 से एमसीक्यूज़। दोस्तों, इससे पहले हमारे जितने भी सिलेबस के चैप्टर है वो ऑलरेडी आपके लिए अपलोड कर दिए हैं, उनका भी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में पिन है। तो आज का हमारा चैप्टर है अल्कोहल्स, फिनोल्स एंड इथर्स। दोस्तों, ये निहायत इंपॉर्टेंट चैप्टर है। इंशाल्लाह यहाँ से इस बार भी एमसीक्यूज़ रिपीट हो जाएंगे, तो इसको मुकम्मल देके बाकी 2-3 चैप्टर और रहते हैं वो भी कल परसों तक अपलोड कर देंगे। उसके बाद आपके फ़िज़िक्स को भी कवर कर देंगे। तो दोस्तों, बेस ऑफ सक्सेस यूट्यूब चैनल ये वो वाहिद चैनल है इसमें केम्यूकेट प्लस एमडीकेट के मुकम्मल सिलेबस की तैयारी 2022 से की जाती है। दोस्तों, अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं की है तो काइंडली मेरा इस चैनल बेस ऑफ सक्सेस को सब्सक्राइब कर दे और कमेंट्स में अपने नए ख्यालात का इजहार करें। अगर इन एमसीक्यूज़ की पीडीएफ चाहते हो या बुक चाहते हो तो मेरा नंबर स्क्रीन पर दर्ज है, काइंडली वहाँ रब्ता करके अपना ऑर्डर बुक कर दीजिए। तो अभी चलते अपने प्रॉपर टॉपिक का आगाज़ करते हैं।